Hello class 10th students, rise and shine. Today I am going to solve short answer type question of your S. Chand book, chapter number 3, Metals and Non-Metals. So, do not forget to subscribe my channel and share with your friends. Question number 21. What is covalent bond? So, the bond which is formed with the sharing of electrons. That kind of bonds are known as the covalent bonds. These are three types. Single covalent bond, double covalent bond and triple covalent bond. So we can say, what is covalent bond? The sharing of electrons. Sharing of electrons between two atoms. It is known as covalent bond. Now what type of bond exists in carbon tetrachloride? Generally, carbon forms covalent bond because it is not able to lose 4 electrons and gain 4 electrons. So carbon tetrachloride, which is also known as pyridine, they form covalent bond. And calcium chloride, because calcium is a metal, it loses 2 electrons. And one chlorine gain 1 electron, and there are 2 chlorine atoms. So they gain 1 and 1 electron from chlorine. It is formed with the losing or gaining of electrons. Here calcium losing 2 electrons, whereas chloride ion is gaining 1 electron. 1 chloride ion is gaining 1 electron. So it is known as ionic bond. Now part B. What is an ionic bond? The bond which is formed, by losing or gaining electrons. They are known as ionic bonds. They are asking you what type of bond is present in oxygen. Ki oxygen mein kis tarah ka bond hota hai? Oxygen mein covalent bond hota hai. Yahan pe humko double bond dekhne ke liye milta hai, kyunki oxygen ka jo outermost shell hai, usme aapke 6 electrons hain aur jo similar atoms hote hain unme generally covalent bond हमको देखने के लिए मिलता है, क्योंकि ionic bond metal और non-metal के बीच में form होता है. Now question number 22, let's talk about question number 22. तो यहाँ पर question number 22 है, what is an ion? तो ion क्या होता है? उसके बाद explain with example. So ion is electrically charged ion. An ion is an electrically charged atom, right? So ion must have positive charge or negative charge. If it is having positive charge, then it is known as cation. If it is having negative charge, then it is known as anion. So I am going to give you the example. Suppose you have sodium, it has atomic number 11, electronic configuration is 281. It is going to lose 1 electron to complete its octet. By losing 1 electron, it's become cation. So this is your cation. Similarly, if I talk about chlorine, its atomic number is 17. Now electronic configuration is 2, 8, 7. It will gain 1 electron to complete its octet. It's become 2, 8, 8. So these are the example for the cation and anion. Now talk about the part B. What is the nature of charge on cation? So on cation you can see the charge is positive, and on anion the charge is negative. Now C part, name the cation and anion present in magnesium chloride. So in magnesium chloride, as you know, magnesium is a metal. It has a tendency to lose electrons. Atomic number is 12. Electronic configuration is 2, 8, 2. It is going to lose 2 electrons which has in its outermost shell to complete its octet. By losing 2 electrons, it has 2 positive charge. Similarly, for chlorine, atomic number is 17. 2, 8, 7 is electronic configuration. To complete its octet, it is going to be gain 1 electron. Now, electronic configuration is 2, 8, 8 and it has negative charge. So, cation is Mg2 positive. And anion is Cl negative. Now moving forward to the question number 23. What type of
केमिकल बॉन्ड इज प्रेजेंट इन द क्लोरीन मॉलिक्यूल, किस तरह का केमिकल बॉन्ड प्रेजेंट होता है आपका क्लोरीन मॉलिक्यूल में, जब सिमिलर एटम्स होते हैं तो उसमें आपका कोवेलेंट बॉन्ड होता है. नाउ दे आर सेइंग की एक्सप्लेन दिस, वी कैन से बिकॉज वेन एवर टू एटम ऑफ द सेम एलिमेंट कम्बाइन, बिकॉज हेयर टू एटम ऑफ क्लोरीन आर कम्बाइनिंग टूगेदर दे आर सेम एटम. सो सेम वेन एवर द सेम एटम इज कम्बाइनिंग टूगेदर दे आर गोइंग टू फॉर्म द कोवेलेंट बॉन्ड. ओके, नाउ द बी पार्ट, एक्सप्लेन द फॉर्मेशन ऑफ क्लोरीन मॉलिक्यूल ऑन द बेसिस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ऑफ वैलेंसी. सो यू नीड टू बी एक्सप्लेन इट, सो यू कैन एक्सप्लेन इट वेरी इजीली. यू गोइंग टू बी राइट इट डाउन द क्लोरीन सिंबल एंड देन एटॉमिक नंबर इज 17, 2, 8, 7 इज इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन. टू कम्प्लीट इट्स ऑक्टेट, इट इज गोइंग टू बी शेयर वन इलेक्ट्रॉन विद द अनदर क्लोरीन विच इज ऑल्सो हैविंग सेम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन. So they need only one electron to complete their octet, but they have 7 electron in their outermost shell. So you need to be write it down the electronic configuration like this. So now this chlorine atom electronic configuration is completed, and this chlorine atom electronic configuration is completed like this by sharing one electron to each other. Now octet is complete in such case. Let's move forward to the part C, part 24th question. There is no part C. A part, given one example each, state whether the ionic compound and covalent compound. आपको एक एक example देना है, एक ionic compound का, एक covalent compound का. So we already given the one example of the covalent compound here, but still we are going to give it. So first one is the ionic compound, sodium chloride is the ionic compound. They don't need any kind of explanation, so I am not going to give the explanation here. And they want covalent compound example also. And second one is carbon tetrachloride is the example for the covalent bond. So given one example each, state what are ionic compound. Now what are ionic compound? The compound which is formed by gaining or losing of electron, they are known as ionic compound. Why they do so? To complete their octet. And in such case, in covalent compound, they are formed by sharing of electron. Reason is same, to complete their octet. Now the part B, compare the properties of ionic compound and covalent compound. So what are the properties of ionic compound and covalent compound? We need to be discuss here. So I am going to discussing here covalent compound properties and ionic compound properties. Ionic compounds are always solid. Covalent compound can be solid, liquid or gas. Their force of attraction are very high. Their force of attraction less than ionic compound. Right? Then melting point and boiling point is low. In case of covalent compound, exception is diamond. Here the ionic compound melting point and boiling point are very high. They cannot conduct electricity. They cannot accept graphite. They cannot conduct electricity because they do not have free electrons or free ions. And ionic compound in solid state, they do not conduct electricity, but in molten state or in aqueous state, they can conduct electricity. So these are the points to be differentiate between the ionic and covalent compound. Hopefully that you have understand the differentiation between, because this is only having the 2 marks. Short questions have only 2 marks. So if you are going to write it down 2 or 3 differences, it is enough. You don't need to be write it down more and more. Just see the length of the question. Is it having the 1 marks? It is having the 2 marks. So accordingly
You just write it down your answers. Question number 25. Explain why covalent compound have generally low melting point. तो हमको यहाँ पे explain करना है कि covalent bond के जो melting point हैं वो क्यों आपके low होते हैं. तो इसका reason है they are made up of neutral molecules. First one is because ionic में charges होते हैं और इनमें क्या होते हैं, they are made up of न्यूट्रल मॉलिक्यूल. अब न्यूट्रल मॉलिक्यूल है तो इनमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो इनके मोल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कम होंगे. उसके बाद सो द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन देम इज लेस. फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन न्यूट्रल मॉलिक्यूल इज लेस, हेंस दे हैव लो मेल्टिंग पॉइंट. सो दीज आर द पॉइंट. सो यू कैन discuss about that what kind of the molecules are attracting each other in such a bonding. So in covalent bond, the neutral molecules are attracting each other. So neutral molecule does not have a very high force of attraction. Now the B part, ionic compound have generally high melting point. So it is having the opposite reason. They are formed by cation and anion. It's mean they have high force of attraction, hence they have melting point higher melting points, right? Now the 26th question in short. So question number 26 is give two general property of ionic compound and two those of covalent compound. So I already given the general properties of ionic compound, covalent compound. So you can write it down again. Covalent compound are formed by the neutral molecules. First one is this. This is written here. And for the ionic compound, they are made up of cation and anions. Then for the covalent compound, they have less force of attraction. And for the ionic compound, they have high force of attraction. Their melting point and boiling point similarly very high. And covalent compound melting point and boiling point are very low. Then if I talk about the part B, state one test by which sodium chloride can be distinguished with sugar. ऐसा कौन सा टेस्ट है जिसमें कि हम शुगर और सोडियम क्लोराइड को हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं. तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कि जो सोडियम क्लोराइड है वो एक्वस स्टेट में पानी में घोलेंगे तो ये इलेक्ट्रिकली क्या हो जाता है, इसमें दे कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. दे कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिकॉज दे डिसोसिएट इनटू देयर आयंस लाइक सोडियम आयन क्लोराइड आयन, वेयर एज शुगर C12H22O11 व्हेन यू आर मेकिंग इट्स एक्वस सॉल्यूशन इट विल नॉट गिव एनी आयन. नो आयन मीन नो इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग एनीथिंग. दैट्स वाई वी कैन से कि हम यहाँ पर इस तरह से इनको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि जो शुगर है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर पाएगा और जो आपका जो शुगर है वो नहीं कर पाएगा इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट, और जो सोडियम क्लोराइड है वो आसानी से कंडक्ट कर सकता है. नाउ वी आर मूविंग फॉरवर्ड टू द क्वेश्चन नंबर 27. लेट्स टॉक अबाउट द क्वेश्चन नंबर 27 पार्ट ए. Explain why ionic compound conduct electricity in solution whereas covalent compound do not conduct electricity. Because ionic compound made up of ions when they are in molten state or ionic state, they dissociate into their ions positive and negative ions, and they can easily conduct the electricity, whereas covalent compound are made up of neutral atoms. They are made up of neutral atoms and they are not having any ion, cannot conduct the electricity. Now the B part here in question number 27, which of the following will conduct electricity and which is not. देखिए जो ionic compound होगा वो तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर पाएगा और जो आपका आयनिक कंपाउंड नहीं है वो नहीं कर पाएगा. तो मैग्नीशियम क्लोराइड आपका आयनिक कंपाउंड, इट कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. कार्बन टेट्राक्लोराइड आपका ऑर्गेनिक है तो नहीं कर पाएगा. जहाँ कार्बन है वहां तो आप समझ ही जाइए वो कर ही नहीं पाएगा.
उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पे सोडियम क्लोराइड, आपको पता है कि सॉल्ट है ये भी एक आयनिक कंपाउंड है, तो ये भी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर पाएगा। कार्बन है तो हटा दीजिए, कार्बन डाइसल्फाइड नहीं कर पाएगा। अब सोडियम सल्फाइड भी आराम से, क्योंकि मेटल नॉन मेटल के बीच में बना हुआ है, तो कर पाएगा। गिव रीजन, बिकॉज दे आर आयनिक कंपाउंड, बिकॉज दे आर आयनिक कंपाउंड। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 28 का ए पार्ट। नेम वन आयनिक कंपाउंड कंटेनिंग क्लोरीन एंड वन कोवेलेंट कंपाउंड कंटेनिंग क्लोरीन। तो वन आयनिक कंपाउंड जो इसके पास क्लोरीन है वो हो गया आपका सोडियम क्लोराइड, और वन कोवेलेंट कंपाउंड जिसके पास क्लोरीन है वो हो गया आपका कार्बन टेट्राक्लोराइड। आप चाहे तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी यहाँ लिख सकते हैं। बी पार्ट, हाउ विल यू फाइंड आउट विच ऑफ द वॉटर सोल्यूबल, ए और बी इज आयनिक। हाउ विल यू फाइंड आउट विच ऑफ वॉटर सोल्यूबल कंपाउंड ए और बी इज आयनिक। आई थिंक यहाँ पर कोई प्रॉब्लम है। हाउ विल यू फाइंड आउट विच ऑफ वॉटर सोल्यूबल कंपाउंड ए और बी आयनिक। तो सिंपल है, यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा है कि अगर आप ए को डिजोल्व करते हो पानी में तो वो आयनिक होगा, या बी को डिजोल्व करते हो पानी में तो वो आयनिक होगा, कैसे पहचानोगे? तो बेटा जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर देगा पानी में घुलने पर, चाहे वो कंपाउंड ए हो चाहे बी हो, जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर देगा वो तो आयनिक है, और जो कंडक्ट नहीं कर पाएगा वो नॉन आयनिक है। नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 को हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है। ये कह रहा है एक्सप्लेन व्हाई अ सॉल्यूशन ऑफ केन शुगर डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। व्हाट इज केन शुगर? चीनी आपकी, वो केन शुगर है, फॉर्मूला ये है। व्हाई अ सॉल्यूशन ऑफ केन शुगर डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी बट सॉल्यूशन ऑफ कॉमन सॉल्ट, कॉमन सॉल्ट इज सोडियम क्लोराइड, कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। देखिए जब हम इसको एक्वा सॉल्यूशन मतलब पानी में घोलते हैं तो चीनी अपने आयंस, मतलब ये आयंस से बनी ही नहीं है पहली बात, तो न्यूट्रल आपके एटम से बनी हुई है, क्योंकि इनके बीच में कोवेलेंट कंपाउंड है, तो ये अपने आयंस में नो आयंस गिवन, यहाँ पर कोई भी आयंस ये नहीं दे रही है। जबकि सोडियम क्लोराइड है, जैसे हम इसको पानी में घोलते हैं या फिर मोल्टन स्टेट में होती है तो ये कैटायन देती है और एनायन देती है। बिकॉज ऑफ दीज आयन इट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, इट कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। नाउ क्वेश्चन नंबर 30, गिव द फॉर्मूला ऑफ द कंपाउंड दैट वुड बी फॉर्म्ड बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ द फॉलोइंग पेयर। अब आपको कंपाउंड्स के नाम बताने हैं जो कि इनसे बनेंगे। तो देखिए मैग्नीशियम और नाइट्रोजन क्या है, आपके आयनिक कंपाउंड बनाएगा, क्योंकि एक मेटल है एक नॉन मेटल है। मैग्नीशियम के एटमो शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंसी 2 हो गई। नाइट्रोजन की 3 होती है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा आपका Mg2N3। फिर लिथियम और ऑक्सीजन के बीच में लिथियम का +1 होता है और ऑक्सीजन का -2 होता है, तो लिथियम ऑक्साइड हो गया। एल्यूमिनियम क्लोरीन का, इसका +3 होता है, इसका -1 होता है, तो क्या आएगा AlCl3। बस आपको कुछ नहीं करना, बैलेंसी लिखना है नीचे एंड यू विल एबल टू फाइंड द फॉर्मूला। दोनों का बैलेंसी 1 होता है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए KH। ये तो हमने 9th में भी किया हुआ है, 9th में हमारे पास ऐसे क्वेश्चन आते थे जहाँ पे फॉर्मूला मेकिंग आपको सिखाया गया था चैप्टर नंबर 3 में, उसमें आपको बस बैलेंसी लिखनी थी सिंबल के नीचे और क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना था ना। क्वेश्चन नंबर 31 का पार्ट ए, व्हाट आर नोबल गैसेस, नोबल गैसेस क्या है? तो हीना नीना और करीना, सबके एक्सरे रंगीन। तो ये हो गई हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन, जिनॉन, रेडॉन, दीज आर नोबल गैसेस, राइट? तो व्हाट इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ नोबल गैसेस। द कैरेक्टरिस्टिक इज इन केस ऑफ हीलियम द डुप्लेट इज कंप्लीट एंड इन केस ऑफ अदर गैसेस other than helium, their octet is complete. So they are not making any kind of compound. That's why they are noble gases. What is the characteristic of electronic configuration of noble gases? I have told you that their duplet and octet is complete. Outermost shell is complete. Outermost shell is complete. Hence, they are known as noble gases. Now, B part. What is the cause of chemical bonding?
What is the cause of chemical bonding? It's very easy that every atom or element in the periodic table wants to become like noble gases. So in that phase, they want to be complete their octet and duplet. So they lose electrons to complete octet or duplet. They gain electron or they share electron and they make compounds. Now question number 32. Write electron dot structure of magnesium and oxygen. You know magnesium automotional electronic configuration is 2. So it is going to be lose 2 electrons. And oxygen automotional electronic configuration is 6. To complete its octet, it is going to be gain 2 electrons. So it is like this: magnesium going to be make 2 positive charge. Oxygen by gaining 2 electrons. It has 2 negative charge, it become electrically neutral after 2 positive and 2 negative charge. Now show the formation of MgO by transfer of the electrons. So this is also second part. First part mein unhone bola tha electron dot structure batana hai, to Mg ka aap likh denge like this, oxygen ka aap likh denge like this, right? So ye aapke ho jayenge. और ये फॉर्मेशन हो गया. नाउ व्हाट आर द आयन प्रेजेंट इन द कंपाउंड. तो आयन कौन कौन से, Mg2 पॉजिटिव प्रेजेंट है और O2 नेगेटिव प्रेजेंट है. नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द क्वेश्चन नंबर 33 जो क्वेश्चन है इसमें क्या बोला जा रहा है आपसे, कहा जा रहा है ड्रॉ द इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ऑफ हाइड्रोजन क्लोराइड मॉलिक्यूल. तो आपको इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है हाइड्रोजन क्लोराइड मॉलिक्यूल का. तो हाइड्रोजन के आउटरमोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन होता है और क्लोरीन के आउटरमोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर 17 है. अब यहाँ पर क्या होगा, हाइड्रोजन अपना डुप्लेट पूरा करने के लिए क्लोरीन का 1 एटम शेयर करेगा और अपना भी 1 एटम देगा. इस तरह से क्लोरीन भी अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए 1 एटम हाइड्रोजन से शेयर करेगी. अब शेयर करने के बाद इनके बीच में बनेगा सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड. तो ये हो गया इसका ड्रॉ द इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ऑफ हाइड्रोजन क्लोराइड एटम. तो यू कैन गोइंग टू बी राइट डाउन द इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर. तो सिंगल कोवेलेंट के लिए 2 इलेक्ट्रॉन, बाकी आप ऐसे फिल कर देंगे. नाउ विच इनर्ट गैस डज द हाइड्रोजन एटम इन HCl रिजेंबल इन द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन. अब कौन सी इनर्ट गैस जो है वो HCl के अंदर जो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसको रिजेंबल करती है. तो हीलियम है, इसका एटॉमिक नंबर 2 है, आउटरमोस्ट शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स है और इसके अंदर हाइड्रोजन के पास पहले 1 इलेक्ट्रॉन थे लेकिन क्लोरीन से एक शेयर करने के बाद इसका भी 2 हो जाता है. तो आंसर आएगा हीलियम. क्या आएगा, हीलियम. उसके बाद विच इनर्ट गैस डज द क्लोराइड एटम इन HCl रिजेंबल द इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन. देखिए आपका क्या है, हीना, नीना और करीना. तो क्लोरीन के पास पहले 17 थे और एक शेयर करने के बाद 18 हो जाते हैं. तो आर्गन का भी एटॉमिक नंबर 18 है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 288 और एक इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद इसका भी 288. तो यहाँ पर आएगा आपका आर्गन. आप चाहें तो पूरा नाम भी लिख सकते हैं, आप चाहें तो इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं. नाउ क्वेश्चन नंबर 34. व्हाट टाइप ऑफ बॉन्डिंग वुड यू एक्सपेक्ट बिटवीन द फॉलोइंग पेयर. तो किस तरह की बॉन्डिंग आप कैल्शियम और ऑक्सीजन के बीच में देखते हैं. तो कैल्शियम और ऑक्सीजन मेटल एंड नॉन मेटल है तो इनके बीच में आयनिक बॉन्डिंग होगी. कार्बन एंड क्लोरीन, कार्बन आ गया तो बेटा उसके बीच में कोवेलेंट होगी. हाइड्रोजन एंड क्लोरीन, तो इनके बीच में भी बेटा कोवेलेंट बॉन्डिंग ही हमको देखने के लिए मिलती है. तो दिस इज कोवेलेंट. नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द क्वेश्चन नंबर 35. क्वेश्चन नंबर 35 आपको पेज नंबर 169 पे मिल जाएगा एच चांद की बुक में. तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 35 है, डिस्क्राइब हाउ सोडियम एंड क्लोरीन एटम आर चेंज इनटू आयन. कि किस तरह से सोडियम एंड क्लोरीन एटम इसमें चेंज हो रहे हैं, आयन्स में चेंज हो रहे हैं. दे रिएक्ट विद ईच अदर टू फॉर्म सोडियम क्लोराइड. व्हाट इज द नेम गिवन टू दिस काइंड ऑफ बॉन्डिंग. सो वी कैन से द एटॉमिक नंबर ऑफ सोडियम इज 11, द नंबर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इज 2.8.1. So it has 1 electron in their outermost shell. So the sodium atom donate 1 electron to achieve the electronic configuration like noble gas. Similarly, chlorine has atomic number 17.
it is having 2, 8, 7 electronic configuration. In its outermost shell, it has 7 electrons. It needs 1 electron to complete its octet. So, chlorine atom makes gain 1 electron to complete its outermost shell electronic configuration by gaining from sodium. So, here sodium electron dot structure, chlorine electron dot structure, sodium going to gain 1 electron from here. Now, sodium will become cation. Chloride become gaining 1 electron. It is become anion. Now it's become NaCl. So after that they are asking what is the name given to this type of bonding. So this is ionic bonding. Losing or gaining of electron is known as ionic bonding. After that question number 36. What is the difference between cation and anion? So cation formed by losing electron and have positive charge, and anion formed by gaining electron and have negative charge. How they are formed? So I already told, by losing and gaining of electron. Give the name and the symbol of one cation and anion. Sodium cation and chloride anion. Now moving forward to the question number 37. They are asking, using electron dot diagram which show only the outermost shell electron, show a molecule of nitrogen is formed when two nitrogen atom. What name is given to this kind of bonding? देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर नाइट्रोजन का आपको दिखाना है. तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है 7, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज 2.5. इट नीड 3 इलेक्ट्रॉन टू अचीव दी नियरेस्ट नोबल गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू कंप्लीट इट्स ऑक्टेट. तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन आर सिमिलर मॉलिक्यूल, ऑब्वियसली दे आर गोइंग टू फॉर्म द कोवेलेंट बॉन्डिंग बिकॉज दे नीड 3 इलेक्ट्रॉन्स टू कंप्लीट देयर ऑक्टेट. सो दे आर गोइंग टू बी शेयर द 3 इलेक्ट्रॉन्स. सो यू नीड टू मेक द सर्कल लाइक दिस. नॉट दिस नाइट्रोजन octet is complete, or now this nitrogen octet is complete. Now it's become nitrogen triple bond nitrogen. So this is the electron dot structure of the nitrogen atom. What name is given to this type of bonding? Covalent bonding. Now after that we have question number 38. So here they are asking you to draw the electron dot structure of the following compound and state the type of bonding. So you need to be draw the electron dot structure, as you know already ki carbon dioxide ke beech mein kis tarah ka aapka bonding hone wala hai, kyunki carbon yahan pe participate kar raha hai. Carbon ke outermost shell mein 4 electrons hote hain, kyunki iska atomic number hota hai 6. So ek covalent bonding banayega do oxygen atom ke sath. To hame kya likhna hai electron dot structure? To iske outermost shell mein 4 electrons hai, to ye likh diya humne. और ऑक्सीजन के आउटरमोस्ट शेल में 6 इलेक्ट्रॉन्स है, लेकिन ये शेयर 2 ही करेगा क्योंकि इसको 2 की जरूरत है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए. तो ये कार्बन डाइऑक्साइड का होगा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर. इसके बाद हमारा सेकंड आता है मैग्नीशियम ऑक्साइड का. मैग्नीशियम और ऑक्सीजन मेटल नॉन मेटल है तो आयनिक कंपाउंड बनेगा. तो इसके ऊपर आएगा आपका 2 पॉजिटिव चार्ज. चलिए मैं स्टार्टिंग से करके दिखा देती हूँ. यहाँ पर 2 इलेक्ट्रॉन है आउटरमोस्ट शेल में, ऑक्सीजन को 2 इलेक्ट्रॉन की जरूरत है तो ये 2 इलेक्ट्रॉन इसको देगा. तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका Mg2 पॉजिटिव बनेगा और ऑक्सीजन जो है वो 2 इलेक्ट्रॉन को गेन करके उसके ऊपर 2 नेगेटिव चार्ज आएगा और यहाँ पर ये बनाएगा MgO. आफ्टर दैट वी हैव थर्ड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन वॉटर. तो ये भी कैसा बनाता है, ये भी आपका कोवेलेंट बॉन्डिंग बनाता है. तो यहाँ पर एक ऑक्सीजन एक हाइड्रोजन साथ एक ही इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, जबकि ऑक्सीजन के आउटरमोस्ट शेल में 6 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. इसी तरह से हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो भी आपका कोवेलेंट बॉन्डिंग बनाता है. हाइड्रोजन के आउटरमोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन के आउटरमोस्ट शेल में भी 1 इलेक्ट्रॉन, और सॉरी क्लोरीन के आउटरमोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन, लेकिन वो 1 इलेक्ट्रॉन को शेयर करेगा. तो ये हो गया. अब मैग्नीशियम क्लोराइड का बनाएंगे तो मैग्नीशियम के ऊपर 2 पॉजिटिव चार्ज,
बाय लूजिंग टू इलेक्ट्रॉन्स, और क्लोराइड के ऊपर आपका 8 हो जाएगा बाय गेनिंग 1 इलेक्ट्रॉन। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक ही आएगा, यहाँ पे दो क्लोरीन है यहाँ पर, क्योंकि एक मैग्नीशियम एक को एक ही दे पाएगा, तो ये ऐसे आ जाएगा Mg 2 पॉजिटिव 2 1 2 3 4 5 6 7 8 नेगेटिव चार्ज। नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द क्वेश्चन नंबर 39, लेट्स टॉक अबाउट क्वेश्चन नंबर 39। 39 क्वेश्चन इज, यूजिंग इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर यू नीड टू बी मेक और शो ओनली द आउटमोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, सो हाउ अ मॉलिक्यूल ऑफ मॉलिक्यूल इज फॉर्म्ड फ्रॉम टू एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, व्हाट नेम इज गिवन टू दिस। तो आपको पता है कि यहाँ पे दो एटम ऑफ ऑक्सीजन से हमको बनाना है यूजिंग इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर 8 होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इज 2.6 हो जाएगा, तो इसके लास्ट में आपके दो इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, ऐसे ही इस ऑक्सीजन के लास्ट में भी दो इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। तो ये आपका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है दोनों ऑक्सीजन का, इनको प्लस किया जाएगा, माने कि जब ये एक दूसरे के इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखिए डबल कोवेलेंट बॉन्ड आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बोला है व्हाट नेम इज गिवन टू दिस टाइप ऑफ बॉन्डिंग, तो इसको हम कोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं, क्योंकि डबल बॉन्ड बन रहे तो हम इसको डबल कोवेलेंट बॉन्ड भी कह सकते हैं। नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 में भी यही है कि आपको जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन के थ्रू जो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है वो बनाने हैं ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड एंड स्टेट द टाइप ऑफ बॉन्डिंग इन द ईच केस। तो KCl है मेटल एंड नॉन मेटल के बीच में, तो पोटेशियम का 19 होता है 2.8.8.1, ठीक है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, तो ये K पॉजिटिव हो गया और जो क्लोराइड है वो एक इलेक्ट्रॉन को गेन करके इस तरह से हमको नजर आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा KCl। फिर है अमोनिया, तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमको देखने को मिलेगा, क्योंकि हम लोग ये बहुत बार कर चुके हैं तो आई थिंक आप लोगों को भी ये समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हमको इनके इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने। कैल्शियम ऑक्साइड जो है वो दो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और जो ऑक्सीजन एक एटम है आपका वो दो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करके उसके ऊपर दो नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, तो इस तरह से आपका बन जाएगा ये, तो यही आपको बनाना है इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर भी। नाइट्रोजन के बीच में 3 इलेक्ट्रॉन्स और टोटल 5 होते हैं। उसके बाद कैल्शियम क्लोराइड ये 2 पॉजिटिव और एक जो क्लोरीन है वो एक इलेक्ट्रॉन लेगा, इसलिए हमने यहाँ पे 2 लगा दिए हैं, ये हमने ऊपर भी किया था। नाउ क्वेश्चन नंबर 41। नाउ दिस इज द लास्ट क्वेश्चन फॉर दिस वीडियो। बच्चों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है और आप चाहते हैं कि मैं आपके और भी चैप्टर्स को इसी तरह से एक्सप्लेन करूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड लाइक एंड शेयर भी करें, कमेंट भी आप कर सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 41, एक्सप्लेन व्हाई अ सॉल्ट व्हिच डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन सॉलिड स्टेट बिकम अ गुड कंडक्टर इन मोल्टन स्टेट, बिकॉज इन सॉलिड स्टेट इट डज नॉट प्रोड्यूस एनी आयन, इट डज नॉट reduce iron, whereas in molten state it dissociate into its ionic form, that's why they are able to conduct the electricity and become a good conductor of the electricity.